तो साइबर शेफ तू है क्या? बहुत सस्पेंस है लोगों के दिमाग में कि यार साइबर शेफ है कौन? मैं शेफ हूँ, साइबर शेफ। वेलकम टू साइबर शेफ और आज हम कर रहे हैं नेचर कुकिंग। You man, with the new chef in the pool. Hey! Cyber chef! Yo baby. Baby! ये मैं बहुत सस्पेंस है लोगों के दिमाग में कि यार साइबर शेफ है कौन? मैं शेफ हूँ, साइबर शेफ हमारा चैनल है। ओह माय गॉड, तो आप साइबर शेफ से हैं, दैट मींस। यस। और आपका कुछ वो भी है ना, हैशटैग साइबर शेफ 11, क्या है वो? साइबर शेफ 11 हैशटैग। अच्छा, सर्च करने के लिए फास्ट सर्च करना हो, यस। जल्दी सारी वीडियोस तक पहुंचना। चलो ठीक है। ओके। तो आज नेचर कुकिंग में क्या प्रेजेंट हो रहा है यार? वैसे हम आज बनाने वाले हैं आराम से पनीर मसाला। ओहो, और आराम से रिलैक्स। डेब्यू शॉट है शायद ये आपका, मतलब पहली बार आप आ रहे हैं दुनिया के सामने। कोई बात नहीं, पनीर मसाला। यस। तो इसके लिए हम क्या क्या यूज करने वाले हैं? उसके लिए हमारे पास हैं अनियंस, टमाटोज। ये अनियंस का है यार? अच्छा, ये अनियंस, हाँ, टमाटोज, ओके, कोरिएंडर, कोरिएंडर, ग्रीन चिली, लेमन, और हमारे पास जिंजर गार्लिक का झंझट खत्म करने के ओके, लिए पेस्ट लाया क्या? जिंजर गार्लिक पेस्ट। बढ़िया यार, मस्त। ओके, इसके साथ में हम बनाएंगे चपाती। ये नारियल पानी भी डालना है क्या उसमें? नहीं, ये ऐसे ही अभी यहीं से तोड़ के लाएंगे, यहीं से? हाँ, यहीं से लेकर आए। ओके, बढ़िया। कहाँ से लाए? जंगल से लिए। और यार इसमें जैसे कि पनीर की सब्जी है तो पनीर तो दिख ही नहीं रहा था। पनीर तो यस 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 यस, ये हमारा पनीर, कर्ड और हमारे खड़े मसाले। ओके, और ये सारे मसाले हैं। तो हम स्टार्ट कर सकते हैं आई थिंक। तो आज हम रोटी खाने वाले हैं, पनीर खाने वाले हैं। ये आज हम रोटी खाने वाले हैं। शायद चिकन भी मिलेगा खाने। वेलकम टू साइबर शेफ 11। यो मैन, साइबर शेफ 11। तो आज मतलब रोटी बनना स्टार्ट होने वाली है। यस यस। राइट। तो थोड़ा नारियल पानी पी सकते हैं क्या हम? हाँ यार, पहले वही चीज करते हैं ना। चीज करते हैं क्या? पहले पेट पूजा, फिर काम दूजा। ये तो खाली है। ये खाली है क्या? तो पी लो भाई। We are making chapatis. Today we are here in Cyber Chef. आगे थे पिछली बार में, सब रखे हुए थे यहीं पे। फिर से बुलवाएंगे।
साइबर शेफ की कुकिंग थोड़ी देर के लिए रुक गई है। हम आपको दिखाते हैं कि इट्स रेनिंग आउटसाइड, बहुत तेज़ बारिश हुई है जिस वजह से हमें सारा सेटअप हटाना पड़ा एकदम से। बट स्टिल द शो मस्ट गो ऑन, विल वेट एंड विल शूट इट अगेन। तो सतीश जी, क्या हो गया एकदम से? आपकी जो नेचर कुकिंग चल रही थी, हाउ इट गॉट स्टॉप्ड? आपकी मेरे को दिख रहा है पीछे आपके प्याज टमाटर अंदर है, धनिया अंदर है, पनीर अंदर है, आप खुद अंदर हैं, क्या हो गया एकदम से? अब नेचर है, नेचर का कुछ कह नहीं सकते। ओके। बारिश ये हो गई, वेट करते हैं बारिश के रुकने का, फिर वापस वही तैयारी शुरू करते हैं। तो मतलब आपके जज्बे में कोई कमी नहीं आई है पनीर बनाने की? आप बना के रहेंगे चाहे कितनी बारिश हो, कितना भी तूफान आए? बस चाहे आग लगे, हम बना के रहेंगे। ओके। वो कुछ था ना कि आग नहीं है, खून नहीं है, पानी है, कुछ था ना ऐसा? वो तो आजाद जी के प्रवचन थे। क्यों? वो खून नहीं है, पानी है जिसमें जिसको स्वदेश से प्यार नहीं। तो आज हमारे स्वदेश वासियों के लिए पनीर की डिश बाय स्पेशल शेफ सतीश एंड साइबर शेफ #cybersHef11। ये उसकी वजह से प्याज अपना मुंह बंद रखो तुमने बारिश कराई है। चक्कू देना। इट्स इमरजेंसी फूड क्योंकि बाहर बारिश हो गई है। मैरिनेशन इज रेडी और बाहर बारिश भी आई थिंक एकदम बंद हो गई है। टिक्का रोटी इज रेडी, बस 3 और यहाँ पे 2 सिक रही है। बस बढ़िया चल रहा है। कैसे चल रहा है सब? क्या छमा रोटी बन रही है ना? सच हमारा मैरिनेशन डन है। नाउ विल पुट सम मस्टर्ड ऑयल अच्छे से 2 tablespoon अप्रॉक्सीमेटली। विल पुट सम खड़ा मसाला इन दैट, बहुत अच्छे लगते हैं ये।